मगरबी हवाओं के सिस्टम की एंट्री, लाहौर समेत पंजाब भर में बारिश, मौसम खुशगवार हो गया। रात गए लाहौर समेत पंजाब भर में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। मगरबी हवाओं की एंट्री के साथ ही रात गए बादल जमकर बरसे। महकमे मौसमियात के मुताबिक लाहौर में रात के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा। अब तक सबसे ज्यादा बारिश ताजपुरा में 8, जौहर टाउन में 7 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मजीद बारिश और जालाबारी का अलर्ट भी जारी कर दिया गया है और एनडीएमए के मुताबिक आज से 5 मई तक तूफानी बारिशों के साथ ओले पड़ने का भी खदशा है। बारिशें बरसाने वाला ताकतवर सिस्टम पाकिस्तान में दाखिल हो चुका है। आज से 5 मई तक तूफानी बारिशों के साथ ओले भी पड़ने का खदशा है, जबकि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने मुमकिना सैलाबी सूरत हाल से भी खबरदार कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, पंजाब और गिरदनवा में बारिश का इम्कान है। कश्मीर, खित्ता पोटोहार, शिमाल मशरकी पंजाब में चंद मकामात पर जालाबारी भी हो सकती है। नाज़रीन, मौसम के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। मगरबी हवाओं के सिस्टम ने एक बार फिर एंट्री ले ली। लाहौर समेत पंजाब भर में बारिश हुई है, जिसके बाद मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया और लाहौर में रात के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा है। अब तक सबसे ज्यादा बारिश ताजपुरा के इलाके में 8 मिलीमीटर, जबकि जौहर टाउन में 7 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ मजीद बारिशें और ज्वालाबारी का अलर्ट जारी किया गया है। एनडीएमए का बताना है कि आज से 5 मई तक तूफानी बारिशों के साथ ओले पड़ने का खदशा भी है। बारिशें बरसाने वाला ये सिस्टम ताकतवर सिस्टम है जो कि पाकिस्तान में दाखिल हो चुका है और 5 मई तक की अलर्ट जो है वो दिया गया है, जिसमें बारिशें और ओले भी पड़